यदि आपको कफ की बहुत अधिक समस्या रहती है और आप आयुर्वेदिक तरीके से इसका इलाज करवाना चाहते हैं तो इस आयुर्वेदिक उपाय का प्रयोग करके आपको बहुत राहत मिलेगी। सबसे पहले स्वसारी रस 20 ग्राम लें, साथ में अभ्रक भस्म 5 ग्राम लें, उसके साथ प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम लें, इसके साथ त्रिकटु चूर्ण 10 ग्राम लें तथा सितोपलादी चूर्ण 25 ग्राम लें। सभी औषधियों को मिलाकर 60 पुड़ियाँ बनाएं। प्रतिदिन एक एक पुड़िया प्रातः नाश्ते एवं सायं भोजन से आधा घंटा पहले जल, शहद या मलाई से सेवन करें। आपको किसी भी प्रकार का कफ हो तो उसमें बहुत लाभ मिलेगा।